छिंदवाड़ा सिरप कांड में सीएम मोहन यादव का एक्शन। मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर हटाए गए, डिप्टी डायरेक्टर समेत 3 अफसर निलंबित हुए। छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक से 14 बच्चों की मौत के मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कड़ी कार्रवाई की है। उच्च स्तरीय बैठक के बाद राज्य के ड्रग कंट्रोलर आईएएस ऑफिसर दिनेश कुमार मौर्य को हटा दिया गया। वहीं 3 अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। ये एक्शन लापरवाही और निगरानी की कमी को लेकर किया गया। वहीं जहरीली सिरप की बिक्री का रिकॉर्ड नहीं देने पर आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी के मेडिकल स्टोर्स का लाइसेंस भी रद्द कर दिया गया है।